कि है लो वाइस डिजिटल एज़ीचर में आपका स्वागत है तो कैसे ही आप लोग फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि इंस्टाग्राम का डेटा कैसे बचाए तो जैसा कि आपने देखा ही होगा कि इंस्टाग्राम जब भी हम यूज करते हैं तो सबसे ज् तो इसरे मतलब लिए डेटा खर्च होता है जैसा कि कि अवन जीब नेट है तो बहुत जल्दी इंस्टाग्राम चाट लेता है बिल्कुल साफ कर देता है तो उसमें जब जो भी वीडियो न्यू भी होती है इसलिए वो इतना डेटा खर्च होता है तो आज यसे वीडियो मैं आपको डेटा सेवर के बारे में बताओं को तो डेटा सेवर अगर आप ओन कर लोगे तो आपका डेटा इतना लोस्त नहीं होगा और आपका काफी ज्यादा नेट बच जाएगा तो फ्रेंड्स वीडियो में साथ शूरू संतर तक बने रही है वीडियो पसंद आने पर व अपने मोबाईल में इस्टाग्राम application को उपन कर लेना तो आपने इस्टाग्रम कोईड कर लाने इसके उपर आपको क्लिक कर लेना है यहाँ पर क्लिक कर लेने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे नीचे सेटिंग का ओप्षन मिलता है सेटिंग के ओप्षन पर आपको क्लिक करना है तो setting के option पर click करने के बाद आपके सामने बहुत सारे options आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको simply account वाले option पर click करना है तो यहाँ पर account लिखा हुआ आता है account पर आप click कर दीजिए account पर जाने के बाद फिर से आपके सामने बहुत सारे options आ जाते हैं तो आपको इस बार यहाँ पर एक option नजर आ रहा है Cellular Data Use तो आपको Cellular Data Use के उपर आपको simply click कर देना है यहाँ पर click करने के बाद आपके सामने data saver का option आ जाता है जिसे आपको on कर लेना है उसके बाद friends यहाँ पर एक और option मिलता है आपको high resolution media का तो यहाँ पर आपको Wi-Fi only select कर लेना है इससे क्या होगा कि जब भी आपको Wi-Fi मिलेगा उस ताइम पर यहाँ पर आपको high resolution वाली वीडियो देखने को मिलेगी और बिना Wi-Fi के आप यहाँ पर data saver का use होगा यहाँ कि जब आप अपने खुद के mobile का data use करोगे तो आपका data कम खर्च होगा और जब Wi-Fi पर यूस करोगे तो आपका data ज्यादा खर्च होगा तो आप इसे Wi-Fi पर select कर लिजिए तो friends यही setting आपको अपने Instagram account में कर देना है तो friends यही थी आज के हमारी छोटी सी वीडियो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like जरू करे और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe जरू करे Thank you so much